हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हदिया दरूद भेजने के लिए अमीरी गरीबी रुकावट नहीं। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गरीबों में गरीब, यतीमों में यतीम, मुहाजिरों में महाजर और सलातीन में सुल्तान ज़माना थे। माशी ना हमवारियाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुर्ब की राह में रुकावट नहीं, न सरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुर्ब की ज़मानत।